सर्दियों में अगर आप सर्दी खांसी या जुकाम से परेशान हैं तो ये आयुर्वेदिक काढ़ा आपका शरीर चुस्त फुर्तीला और इन्फेक्शन फ्री रखेगा। 1 कप पानी में डालें तुलसी की 5 पत्तियाँ, अदरक का छोटा टुकड़ा, काली मिर्च के 3 दाने, दालचीनी का टुकड़ा और मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा। फिर छानकर शहद की कुछ बूंदें मिलाएं। इन सब जड़ी बूटियों में है एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और इम्यून बूस्टिंग कंपाउंड्स जो शरीर को गर्माहट और ऊर्जा देते हैं। दिन में 1 बार पिएं। सर्दियों में रहें एक्टिव, हेल्दी और एनर्जी से भरपूर। अगर ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।